तो हेलो फ्रेंड्स, आप भी स्नैपचैट पर फ़ोटो खींचते हो या दोस्तों वीडियो बनाते हो। तो दोस्तों जब वीडियो बनाते हो तो यहाँ पर आपकी आवाज़ रिकॉर्ड नहीं होती, ठीक है जी। तो यहाँ पर दोस्तों एक तो फ़ोटो खींचने का ऑप्शन होता है और दोस्तों इसको दबा के रखेंगे तो वीडियो बन जाती है, ठीक है जी। लेकिन जब वीडियो बन जाती है तो यहाँ पर जैसे ये वीडियो हमारी बन गई है, तो यहाँ पर दोस्तों ये रिकॉर्ड नहीं होती वीडियो, ठीक है जी। मतलब हमारी आवाज़ यहाँ पर नहीं जाती है। तो आपकी दोस्तों आवाज़ कैसे जाएगी, तो इसी प्रॉब्लम को दोस्तों हम सॉल्व करने वाले हैं। बस आपको वीडियो पूरी ध्यान से देखना होगा, तभी आपको समझ आएगा। तो दोस्तों क्या करना है, सबसे पहले इसको यहाँ से काट देना है और दोस्तों क्या करना है, अपने सेटिंग में आ जाना है, ठीक है जी। तो सेटिंग जैसे हमारा है तो सेटिंग आपके क्लिक कर लेना है ऐसे। जब दोस्तों सेटिंग पर क्लिक कर लोगे तो थोड़ा सा इसको स्क्रॉल कर लेना है। जब स्क्रॉल कर लोगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा ऐप्स। जैसे हमारा है दोस्तों, यहाँ पर ये ऐप लिखा हुआ है, ठीक है जी। हो सकता है आपका ऐप मैनेजमेंट लिखा होगा, हो सकता है आपका दोस्तों ऐप सेटिंग लिखा होगा, ठीक है जी। तो आपको ऐप पर क्लिक कर लेना है ऐसे। क्लिक करने के बाद दोस्तों आप स्नैपचैट को ढूंढ लेना है, ठीक है जी। तो जैसे हम दोस्तों यहाँ स्नैपचैट को हम ढूंढ लेते हैं, तो इस पर हम दोस्तों क्लिक कर लेते हैं ऐसे। जब क्लिक कर लोगे तो यहाँ पर दोस्तों आपको नोटिफिकेशन सबसे ऊपर देखने को मिल जाएगा। तो इस पर आपको क्लिक कर लेना है ऐसे। तो यहाँ पर दोस्तों देखना है ये अलाउ होना चाहिए, ठीक है जी ऐसे। तो इसको अलाउ कर लेना है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ परमिशन लिखा हुआ है, ठीक है जी। तो आपको परमिशन पे क्लिक कर लेना है ऐसे। जब क्लिक कर लोगे तो आपके पास ऐसा इंटरफेस आ जाएगा, ठीक है जी। तो जैसे यहाँ पर दोस्तों माइक्रोफोन लिखा हुआ है, ठीक है जी। आपका माइक्रोफोन दोस्तों यहाँ पर ऐसे होगा, ठीक है जी। तो यहाँ पर आपको माइक्रोफोन दिखेगा ऐसे। तो यहाँ पर दोस्तों लिखा हुआ है नॉट अलाउड, ठीक है जी। तो आपको इस पर क्लिक कर लेना है। तो उसके बाद में दोस्तों क्या करना है, यहाँ सबसे ऊपर वाले पे इस पर कर लेना है इसे। उसके बाद में दोस्तों इसको बैक आ जाना है, बाहर को आ जाना है। बाहर को आने के बाद दोस्तों अपने स्नैपचैट को ओपन कर लेना है इसे। जब ओपन कर लोगे तो दोस्तों यहाँ पर ऐसे आएगा, तो इसको काट देना है इसे। उसके बाद में दोस्तों हम जब वीडियो रिकॉर्डिंग करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों आवाज़ भी आएगी, ठीक है जी। तो हम दोस्तों यहाँ से वीडियो रिकॉर्डिंग कर लेते हैं। हेलो फ्रेंड्स, क्या हाल चाल है, ठीक है जी। इतना हम कर लिया। उसके बाद में दोस्तों यहाँ से सेव कर लेना है। जब सेव कर लोगे तो यहाँ गैलरी में आ जाना है, ठीक है जी। तो गैलरी को ओपन कर लेना है। और यहाँ पर दोस्तों अभी जो हमने वीडियो रिकॉर्डिंग किया था तीन, ये यहाँ पर आ गया, ठीक है। ये देखो क्या हाल चाल है, ठीक है जी। ठीक है जी, ऐसे अपने मोबाइल में सेटिंग कर लेना है, ठीक है जी। दोस्तों वीडियो में कुछ सीखने को मिला है तो प्यारा सा लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि ऐसे वीडियो हमारे चैनल पर आती रहती हैं। अगर आपका कोई डाउट है तो हमको कमेंट कर सकते हो या इंस्टाग्राम से बात कर सकते हो, ठीक है जी। फिर मिलते हैं किसी नए टॉपिक पर, तब तक के लिए नमस्कार।